Today we discuss a relationship among the variables. Here are some basic terminology which are used in this subject, like population, sampling, statistical inference, and sample. Population is the totality of units about which we draw the conclusion, and sample is a part of that totality which selected on the belief that it must represent the whole population. And sampling is a technique, or sampling provide us the tools or techniques or procedures which are used to select a part from the population. When a researcher find out the result of the sample, then next objective to draw the conclusion about the population parameters on the basis of sample information. For this purpose, we again use some statistical tool, and statistical inference is a branch of the statistics which provide us the tools or procedures which are used to draw the conclusion about the population parameter on the basis of the sample statistic. So those results which are calculated from the population are called parameters, and those results which are calculated from the sample is called statistic. Parameter may be, we want to estimate the average age of the student at the time of admission in MPhil degree or in MS degree. So then age is our parameter. If we want to study the student performance, then student performance is called our parameter. And if we want to estimate the average yield of any crop, then average yield is our population parameter. और पॉपुलेशन पैरामीटर को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली स्टडी किया जा सकता है. अगर पॉपुलेशन साइज स्मॉल है तो हम डायरेक्ट भी स्टडी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है कि पॉपुलेशन साइज टू मच स्मॉल हो. ऑलवेज पॉपुलेशन साइज लार्ज, और डायरेक्ट इसको स्टडी करना हमारे लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है. वैसे भी जिस डिपार्टमेंट का आप कोर्स पढ़ रहे हैं, स्टैटिस्टिक्स एंड मैथमेटिक्स, तो स्टैटिस्टिक्स रिकमेंड ही ये करती है कि अगर आपके पास इंटायरली पॉपुलेशन साइज बहुत छोटा भी हो तो देन भी बेस करें सैंपल पे, सैंपल को यूज करके आप रिजल्ट निकालें. तो देयरफॉर वी ड्रा द कंक्लूजन अबाउट द पॉपुलेशन पैरामीटर on the basis of the sample information. Sample information results are called statistic. So nutshell, we say that statistical inference provide us the tools or procedures which are used to draw the conclusion about the population parameter on the basis of statistic. ये होल्ड कीजिएगा प्लीज. जी मैम, अस्सलाम वालेकुम. ठीक, ये ठीक. एंड
and sampling provide us the tools or procedures which are used to draw the sample from the population. Once you select a sample, then you calculate the result on the basis of the sample. These results are called statistic. And on the basis of sample statistic, we draw the conclusion about the population parameter. And this can be done by using statistical inference. Parameters are denoted by Greek letters, and statistics are denoted by English alphabet. Parameters are fixed quantity, mean, fixed quantity mean ke population results are parameters constant. If two or more than two researcher study the same characteristic, results should be same. But in a sample study, we take a sample. Maybe sample size 10, maybe sample size 20, and if our population size 100, and we select the 20 or 10 members from this population. So, jab main select karunga, ho sakta hai ki wo 20 wo student aa jaye jinke marks 80 to 90 ke darmiyan hai. To so average becomes to be 84, 85, 83 roundabout. Aur jab dusra researcher same sample select kare, same sample size, mean 20 sample size select kare, to uske result zaruri nahi hai ke uske bhi sample member wahi aaye jo mere sample selection mein aaye, kyunki 100 mein se maine 20, usne bhi 100 mein se 20 select karne hai. तो ये सैंपल मेंबर्स अगर चेंज हो गए, स्टूडेंट्स अगर चेंज हो गए, हो सकता है 75 टू 85 तक आ जाए, तो उनकी एवरेज ऑटोमेटिकली 81 82. सो स्टेटिस्टिक इज अ वेरिएबल क्वांटिटी, मीन जो भी रिजल्ट हम सैंपल से ड्रॉ करेंगे वो वेरिएबल क्वांटिटी होगा, और जो रिजल्ट हम पॉपुलेशन से ड्रॉ करेंगे वो फिक्स्ड क्वांटिटी होगा. Variables are those quantities which may change with respect to time, place or individual. Ye already humne discuss kiya tha isko. Age of any person or age of any product, usko hum life bolte hain, life of any product, age of a plant. With respect to time change hai usme. Yani aap अगर 2002 लगा लें तो आपकी एज उस वक्त कितनी थी, तो अब कितनी है, तो एज विद रिस्पेक्ट टू टाइम चेंज. फिर विद रिस्पेक्ट टू इंडिविजुअल, आपकी क्लास में अगर 85 स्टूडेंट बैठा है तो सब सेम एज के नहीं है, ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर रहे हैं. सिमिलरली सेल किसी भी प्रोडक्ट की विद रिस्पेक्ट टू टाइम भी चेंज है, प्लेस भी चेंज है, इंडिविजुअल भी. उसके बाद क्रॉप यील्ड, ये क्रॉप टू क्रॉप भी चेंज है, टाइम टू टाइम भी चेंज है, प्लेस टू प्लेस भी चेंज है. यानी सेम क्रॉप एक डिस्ट्रिक्ट में 60 मन गंदम की अगर हम लगा लें बात, तो वीट यील्ड इन डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद में भी 55, इन डिस्ट्रिक्ट टोबा में भी 60, इन डिस्ट्रिक्ट मुल्तान में भी इट इज 48 और 50. तो डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट भी चेंज है, फिर टाइम टू टाइम भी चेंज है. ये अगर आज से कोई 30 साल पहले चले जाएं हम 1990 में, तो वहाँ तो 25 से 30 मन गंदम निकलती थी, तो वो टाइम टू टाइम भी इसमें बेहतरी आई है. इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल मीन है क्रॉप टू क्रॉप, और प्लेस टू प्लेस मीन डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट और एनी अदर. सिमिलरली एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर कंपनी टू कंपनी चेंज है, टाइम टू टाइम चेंज है, प्लेस टू प्लेस, स्टडी आवर स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी करते हैं, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट वेरी करता है. सिमिलरली मार्क्स, ग्रेड, ग्रोथ, डाइट, ऑल दीज आर द एग्जांपल ऑफ अ वेरिएबल. एंड देयर आर टू टाइप्स ऑफ द वेरिएबल, वन इज फिक्स्ड एंड अदर इज रैंडम.
types of variables. Fixed, random variable, fixed variable are those variable which are under the control of the researcher. Under the control of the researcher or company. Or experimenter. यानी वो फैक्टर जो कंपनी के कंट्रोल में है. अगर आप एक कंपनी के रेफरेंस से बात कर रहे हैं कि वो कौन से फैक्टर हैं जो किसी कंपनी के कंट्रोल में है, वो कौन से फैक्टर हैं जो रिसर्चर के कंट्रोल में है, लाइक वी वांट टू टेस्ट द इफेक्ट्स ऑफ द पेस्टिसाइड ऑन क्रॉप यील्ड, तो पेस्टिसाइड अंडर द कंट्रोल ऑफ द साइंटिस्ट रिसर्चर एक्सपेरिमेंटर. अब वो पेस्टिसाइड जिस ऑब्जेक्टिव के लिए यूज हो रही है, टू कंट्रोल द डिजीज, टू कंट्रोल द इंसेक्ट, तो अब स्प्रे करते हैं, सम टाइम इंसेक्ट ज्यादा किल हो जाते हैं, सम टाइम नहीं होते. तो सो जो किलिंग रेट है इंसेक्ट का, विच इज नॉट अ फिक्स्ड, बट अमाउंट ऑफ पेस्टिसाइड इज फिक्स्ड. टाइप ऑफ द पेस्टिसाइड इज फिक्स्ड. कौन सी स्प्रे करनी, किस कंपनी की करनी है, कितनी अमाउंट में करनी है, ये फिक्स है. ये रिसर्चर या फार्मर खुद डिसाइड करता है. बट जो उसका आउटपुट आनी है वो फार्मर नहीं डिसाइड करता, वो रिसर्चर नहीं डिसाइड करता, वो नेचर के कंट्रोल में है. तो सो वो फैक्टर जो नॉट अंडर द control of the researcher AG 3641. ये आपने अपना माइक क्यों नहीं म्यूट किया, सारी दुनिया को शोर सुना रहे हैं. तो दोज फैक्टर्स विच आर नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ द रिसर्चर, कंपनी, एक्सपेरिमेंटर, फार्मर, पेरेंट्स एटसेट्रा. सिमिलरली क्वालिटी फॉर कंपनी के कंट्रोल में है कि वो कितनी उन्होंने इंप्रूव करनी है. ए ग्रेडर क्वालिटी, बी ग्रेडर, सी ग्रेडर, इंफीरियर, सुपीरियर एटसेट्रा, जो भी उसका लेवल है वो कंपनी फिक्स करती है. तो सो क्वालिटी इज अ फिक्स्ड वेरिएबल. बट क्वालिटी किस ऑब्जेक्टिव के लिए होती है, कस्टमर सेटिस्फेक्शन के लिए. और कस्टमर सेटिस्फेक्शन स्टडी करने का कंपनी का ऑब्जेक्टिव ये नहीं होता कि वो कस्टमर को सेटिस्फाइड करना चाहती. अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव कंपनी का होता है कि वो अपनी सेल बेहतर करना चाहती है, चेन डेवलप करना चाहती है अमंग द कस्टमर. तो वो तभी होगा जब कस्टमर का सेटिस्फेक्शन लेवल बेहतर होगा. तो ये इंटरवीन कर रहा है वेरिएबल हमारा, कि हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव टू इम्प्रूव आवर प्रोडक्ट सेल बाय इम्प्रूविंग आवर प्रोडक्ट क्वालिटी. तो सो प्रोडक्ट सेल इज अ फिक्स्ड रैंडम वेरिएबल एंड प्रोडक्ट क्वालिटी इज अ फिक्स्ड वेरिएबल. इंटरवीन इसको कर रहा है कस्टमर सेटिस्फेक्शन. अल्टीमेटली
कंपनी का ऑब्जेक्टिव, अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव टू इम्प्रूव देयर सेल, बट सेकेंडरी प्राइमरी ऑब्जेक्टिव तो सेल है, लेकिन इन बिटवीन सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव जो है वो कस्टमर सेटिस्फेक्शन है। जाहिर है जितना सेटिस्फेक्शन लेवल हाई होगा उतनी वो रिकमेंड भी करेंगे और रिपीट भी करेंगे अपने उस प्रोडक्ट को, तो उसकी वजह से सेल कंपनी की बेहतर होगी। तो फिक्स्ड वेरिएबल वो दोज विच आर अंडर द कंट्रोल ऑफ द रिसर्चर, एंड दोज फैक्टर्स विच आर नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ द रिसर्चर आर कॉल्ड रैंडम फैक्टर। स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें हम, तो स्टडी आवर्स इज अ फिक्स्ड वेरिएबल, बट मार्क्स इज नॉट अ फिक्स्ड, मार्क्स इज अ रैंडम वेरिएबल। कोई स्टूडेंट ये नहीं कह सकता कि जनाब मैं अगर डेली 3 घंटे पढ़ता हूँ तो मेरे मार्क्स, लाजमी बात है कि जी 55 आएंगे। मे बी 55, मे बी लेस देन 55, मे बी मोर देन 55। तो सो जो आउटपुट है वो प्योरली इंसान के कंट्रोल में नहीं है, जो इनपुट फैक्टर है वो इंसान के कंट्रोल में है। अब आपका वेरिएबल क्वांटिटेटिव हो या सॉरी फिक्स्ड हो या रैंडम हो, दोनों की दो दो टाइप्स हैं, यानी फिक्स्ड भी दो तरह के हैं और रैंडम भी दो तरह के हैं। उसकी कौन सी दो टाइप्स हैं? नंबर 1 क्वांटिटेटिव एंड नंबर 2 क्वालिटेटिव। अभी जो मैंने बात की सेल, सेल आपका रैंडम वेरिएबल है लेकिन ये क्वांटिटेटिव है। क्वालिटी ये फिक्स्ड वेरिएबल है, ये क्वालिटेटिव है। उसके बाद हम ये चेक करना चाहते हैं कि कंज्यूमर इनकम का इफेक्ट सेल पे क्या है। तो कंज्यूमर इनकम हमारे अपने कंट्रोल में है, यानी कस्टमर जो कंज्यूमर है उसने इनपुट देनी है। ऑल दो इस पे डिबेटेबल टॉपिक है कि ये कंज्यूमर इनकम जो है ये फिक्स्ड है या रैंडम है, क्योंकि जब आप कोई पर्सन हायर करते हैं तो उसके साथ कमिटमेंट करते हैं कि आप उसको कितनी सैलरी देंगे और उसके अल्टरनेट उससे कितना काम लेंगे। तो सैलरी चूंकि स्टार्ट में फिक्स की जाती है इसलिए फिक्स्ड वेरिएबल है, लेकिन कुछ इसको रैंडम इस सेंस में कहते हैं कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो फिक्स्ड जरूर है लेकिन उसमें हर साल कोई ना कोई एड अप हो जाता है, फिर एनुअल इंक्रीमेंट होती है और सम टाइम गवर्नमेंट कर देती है, सम टाइम जो आपका बॉस है वो खुश हो के आपको एडवांस 1-2 इंक्रीमेंट दे देता है कि जनाब ये बहुत अच्छा वर्कर है, बड़ा अच्छा काम इसने किया है, चले 1 एडवांस इंक्रीमेंट इसको दे देते हैं। तो ये रैंडम में भी चली जाती है। तो कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनको एज अ रैंडम भी कंसिडर करते हैं और लेकिन वो होती है एज अ इनपुट है। ये आपने तो किसी ने क्वेश्चन नहीं किया कि जी इसका मतलब है कि जो हमारी इनपुट है वो फिक्स्ड है और जो आउटपुट है वो रैंडम है। ये ऐसा 100% नहीं है, इनपुट सम टाइम रैंडम भी हो सकती है, नॉट नेसेसरली कि वो फिक्स्ड ही होगी हर दफा। जैसे मैंने ये वेजेस रेट का इफेक्ट आपने देखना है, किस पे देखना है? सेल पे। तो वेजेस रेट जो हैं ये फिक्स्ड भी हैं और रैंडम भी कंसिडर किए जाते हैं। तो सो आपका वेरिएबल फिक्स्ड हो या रैंडम हो उसकी दो तरह का हो सकता है, मे बी क्वालिटेटिव मे बी क्वांटिटेटिव। अगर आप क्वांटिफिकेशन कर सकते हैं किसी फैक्टर को तो वो क्वांटिटेटिव वेरिएबल होगा, लाइक मार्क्स हैं, स्टडी आवर्स हैं, एज है, सेल है, यील्ड है, ये सारे वेरिएबल आपके क्वांटिटेटिव हैं। सिमिलरली क्वालिटेटिव वेरिएबल जेंडर है, नेचर ऑफ द सब्जेक्ट है, लाइकिंग डिसलाइकिंग बिहेवियर है और क्वालिटी है प्रोडक्ट की। अच्छा आप किस मेजर से हैं? कर तो पीएचडी रहे हैं लेकिन किस मेजर से है? तो ये भी आपका जो है वो क्वालिटेटिव वेरिएबल है।
फिर आप कहाँ से बिलोंग करते हैं वो भी क्वालिटेटिव वेरिएबल है, क्रॉप नेम जो है ये भी क्वालिटेटिव वेरिएबल है। अब वेरिएबल आपके क्वालिटेटिव हो क्वांटिटेटिव हो, बोथ हैव टू टाइप्स। ये आगे मेरा ख्याल वो उलट हो गया, तो इसको डिलीट करते हैं ये दोनों ही, की जरूरत नहीं है जी। अनदर टाइप ऑफ द वेरिएबल, डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल। व्हेन वी वांट टू अप्लाई द आर टू स्टडी द रिलेशनशिप अमंग द वेरिएबल्स, तो देन नेचर ऑफ द वेरिएबल्स मे बी चेंज, टाइप ऑफ द वेरिएबल मे बी चेंज इन रिलेशनशिप सम टाइम। एक वेरिएबल दूसरे पे डिपेंड करता है, लाइक आप देखना चाहते हैं कि सीड रेट का यील्ड पे क्या इफेक्ट है, तो यील्ड डिपेंडेंट वेरिएबल है और सीड रेट इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। आप रिलेशनशिप डेवलप करते हैं एक कपल के दरमियान, हस्बैंड वाइफ, तो उसमें आम तौर पे इस्लाम तो कहता है कि जी वाइफ डिपेंड ऑन द हस्बैंड उसके एक्सपेंडिचर के अतबार से, बाकी अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज के अकॉर्डिंगली। बट अगर हम इसको इन जनरल बात करें तो दोनों ही एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, यानी कुछ मैटर्स हैं जिसमें हस्बैंड वाइफ पे डिपेंड करती है, कुछ मैटर्स हैं जिसमें हस्बैंड जो है वो वाइफ पे डिपेंड करता है। तो सो ये इंटरडिपेंडेंस रिलेशनशिप भी हो सकती है, एक इंडिपेंडेंस रिलेशनशिप है, एक डिपेंडेंस रिलेशनशिप है। इंडिपेंडेंस रिलेशनशिप में एक वेरिएबल दूसरे पे और दूसरा पहले पे डिपेंड करता है, यानी उसमें 100% हम ये नहीं कह सकते कि ये वेरिएबल ही इस पे डिपेंड करता है। जैसे कि आप यील्ड और सीड रेट को कह सकते हैं कि सीड रेट डिपेंड नहीं करेगा यील्ड पे, यील्ड डिपेंड करेगी सीड रेट पे, लेकिन एज हाइट पे डिपेंड करती है, हाइट एज पे डिपेंड करती है। ये सर्टन लेवल तक की मैं बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि जैसे आपकी एज है अब 28-30 साल तो आप कहें जी आपकी उम्र बढ़ रही है तो अल्टीमेटली हाइट भी तो बढ़ेगी। हाइट एक सर्टन लेवल तक बढ़ेगी, उसके बाद ये स्टॉप हो जाती है। तो मैं बात कर रहा हूँ 15 साल तक के बच्चे की, कि 15 साल तक के बच्चे की जब एज बढ़ती है तो उसकी हाइट भी बढ़ती है, हाइट बढ़ती है तो उसकी एज भी बढ़ती है। तो ये इसमें हम नहीं कह सकते कि जनाब एज हाइट पे डिपेंड करती है लेकिन हाइट एज पे नहीं डिपेंड करती, ये नहीं हम कह सकते। इसमें दोनों ही वेरिएबल एक वक्त में डिपेंडेंट हो सकते हैं, दोनों ही एक वक्त में इंडिपेंडेंट, यानी कोई एक इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट हो सकता है। सिमिलरली किसी भी प्रोडक्ट की सेल क्वालिटी पे डिपेंड करती है, अगर क्वालिटी बहुत अच्छी है तो सेल बेहतर होगी, अगर क्वालिटी पुअर है तो सेल भी कम होगी। सिमिलरली स्टूडेंट्स के जो मार्क्स हैं वो स्टूडेंट के आईक्यू लेवल पे डिपेंड करते हैं या स्टडी आवर्स पे डिपेंड करते हैं। तो सो स्टूडेंट परफॉर्मेंस इज अ डिपेंडेंट वेरिएबल एंड स्टडी आवर्स इज एन इंडिपेंडेंट वेरिएबल। अच्छा, पेरेंट्स एजुकेशन लेवल पे भी स्टूडेंट परफॉर्मेंस डिपेंड करती है। सम टाइम वेल एजुकेटेड पेरेंट्स हैं, वो उस फील्ड के एक्सपर्ट हैं तो वो गाइड करते हैं अपने बच्चों को, तो उसकी वजह से उनकी परफॉर्मेंस बेहतर होती है। तो सो इन दिस एग्जांपल परफॉर्मेंस इन टर्म ऑफ मार्क्स भी स्टडी की जा सकती है और परफॉर्मेंस इन टर्म ऑफ ग्रेड भी स्टडी किया जा सकता है, यानी परफॉर्मेंस मार्क्स और ग्रेड की फॉर्म में स्टडी कर सकते हैं, ग्रेड की फॉर्म में या फिर मार्क्स की फॉर्म में। मीन के परफॉर्मेंस क्वालिटेटिव भी हो सकती है और परफॉर्मेंस क्वांटिटेटिव भी हो सकती है। वेरिएबल एक है परफॉर्मेंस, अगर हम मार्क्स की फॉर्म में इसको स्टडी कर रहे हैं तो ये क्वांटिटेटिव है, और अगर ग्रेड की फॉर्म में इसको स्टडी कर रहे हैं ए बी सी डी ग्रेड की फॉर्म में तो फिर ये क्वालिटेटिव है।
मीन के एक ही वेरिएबल है, वो क्वांटिटेटिव भी हो सकता है, डिपेंड करेगा हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके अकॉर्डिंगली हम ये सारी चीजें जो हैं वो देखते हैं। अब इंडिपेंडेंट वेरिएबल स्टडी आवर है, आईक्यू लेवल है, पेरेंट्स एजुकेशन है, ये सारे इंडिपेंडेंट, आई वी लिखा हुआ मैंने इंडिपेंडेंट वेरिएबल के लिए, कहीं फोर ना इसको समझ लीजिएगा, डी वी फॉर डिपेंडेंट वेरिएबल, आई वी फॉर इंडिपेंडेंट वेरिएबल। एक और स्नैरियो ले रहा हूं मैं, इफ वी वांट टू एस्टिमेट द सेल ऑन द बेसिस ऑफ प्राइस, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर, कंज्यूमर इनकम एंड एजुकेशन लेवल, तो देन डिपेंडेंट वेरिएबल इज आवर सेल एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल प्राइस, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर, कंज्यूमर इनकम, कंज्यूमर एजुकेशन लेवल। क्योंकि कंज्यूमर एजुकेशन लेवल भी जो परचेजिंग पैटर्न को इफेक्ट करता है, जाहिर है जो लाइकिंग एक वेल एजुकेटेड पर्सन की है किसी भी प्रोडक्ट के बारे में वो अनएजुकेटेड पर्सन की नहीं हो सकती। सिमिलरली हाई इनकम फैमिलीज की जो लाइकिंग डिसलाइकिंग बिहेवियर है टूवर्ड द परचेजिंग पैटर्न वो लो इनकम फैमिलीज या मिडल इनकम फैमिलीज का नहीं हो सकता। सिमिलरली एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर जो है, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर क्यों की जाती, सेल्स प्रमोशन एफर्ट्स है, जितनी सेल्स प्रमोशन एफर्ट्स बेटर होंगी उतना अवेयरनेस ज्यादा होगी कस्टमर के दरमियान, और जितनी अवेयरनेस रेट बढ़ेगा उतना प्राइस लेवल जो उनका सेल लेवल इंक्रीज होगा। इस कोर्स में मैं सिर्फ डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट की बात कर रहा हूं, लाइक मैंने अभी एग्जांपल दी है कि एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर का डायरेक्ट इफेक्ट आप सेल पे देख रहे हो, तो इन बिटवीन बहुत कुछ है इसके। एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर हम क्यों करते हैं, अवेयरनेस को इनहांस करने के लिए करते हैं, और अवेयरनेस को एनहांस किस थ्रू किया जाता है, सेल्स प्रमोशन एफर्ट्स, टीवी एड देके या इस तरह की। अच्छा आपके ना एक मिनट रह गया है, जो लिंक मैंने भेजा है उसी को आपने यूज करके रीजॉइन करना है, यहां से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है? ओके सर। मैं पढ़ी है 9+5 रिसर्च।